ये 3 संकेत बताते हैं कि स्लीप एपनिया आपको हो सकता है। और तीसरा संकेत बहुत ज्यादा खतरनाक है। पहला, जोर जोर से खर्राटे लेना। नंबर 2, रात में सांस का अचानक से रुकना। नंबर 3, दिन में ज्यादा नींद आना। दिल पर भी असर कर सकता है ये। अगर ये संकेत आपको दिखें तो बिना देर किए आज ही फेलिक्स हॉस्पिटल के इस दिए हुए नंबर पर अपना अपॉइंटमेंट बुक कराएं।